दोस्तों जैसा कि आप लोग देख सकते हैं मेरे पास आई है आज स्प्लेंडर BS6 FI मॉडल। तो यहाँ पर दोस्तों मैंने जो है इसके मैग्नेट कवर को ओपन किया है। ओपन करने का दोस्तों इसका एक रीज़न था, जो ऊपर ये पैकिंग आप फटा हुआ देख सकते हैं, यहाँ से ये ऑयल का रिसाव कर रही थी। तो यहाँ पर दोस्तों चलिए मैंने जो है इसके अंदर बाद में पैकिंग डालना है। और ये बाइक जो है दोस्तों मेरे पास सर्विस के लिए भी आई थी। तो दोस्तों मैंने सोचा क्यों ना, जब मैंने इस बाइक को इतना ओपन कर लिया है तो आपके लिए दोस्तों इसमें एक ज़रूरी जानकारी दी जाए। तो दोस्तों आज मैं आपको इसमें ये दिखाऊंगा कि कैसे हम इसको ओपन करते हैं और हमें इसको ओपन करने के बाद हमें यहाँ पर क्या क्या नया कुछ देखने को मिलेगा। क्योंकि यहाँ पर दोस्तों जब हम देखिए इसके मैग्नेट को यहाँ से ओपन कर लेते हैं ना, तो सबसे पहले तो आप इसके मैग्नेट को देख सकते हैं। यहाँ पर दोस्तों ये टोटल ही अलग है, ठीक है। उसके बाद जब हम इसके अंदर मान लो कभी इन फ्यूचर टाइमिंग चेन डालेंगे, तो टाइमिंग चेन डालने के बाद हमें यहाँ पर क्या क्या बदलाव देखने को मिलेगा और हमें टाइमिंग चेन किस तरीके से डालनी है, इन सब की जानकारी दोस्तों आज मैं आपको इस वीडियो में देने वाला हूं। और क्या कंपनी ने दोस्तों यहाँ पर कुछ बदलाव किए हैं। तो दोस्तों वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग है और नौजवान वाला भी। सो भाई अभी से इस वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना और चैनल पर पहली बार हो तो भाई चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर देना। हम इसी तरह से आपके लिए नौजवान वाले प्रैक्टिकल वीडियो लेकर आते रहते हैं और उनमें आपको जानकारी देते रहते हैं। तो सबसे पहले देखिए दोस्तों ये इसका मैग्नेट है और उसके ऊपर आप ये यहाँ पर ये इसका टी मार्क देख सकते हैं, जहाँ पर दोस्तों हम इसको लगाकर यहाँ से इसको टाइमिंग को करते हैं, ठीक है। ये यहाँ पर कुछ ज़्यादा फर्क नहीं है इसका, हालांकि टाइमिंग भी वही है और मैग्नेट भी वही है, थोड़ा बहुत इसमें बदलाव किया गया है। तो ये तो थी इसकी मैग्नेट की बात। अब दोस्तों मैं दिखाता हूँ इसके पीछे। तो यहाँ पर सबसे पहले तो यहाँ पर इसके अंदर जो आप बदलाव देखते हैं ना, वो है इसकी वन वे को लेकर। क्योंकि जो इसका वन वे था वो पहले यहाँ पर एक प्लेट थी और प्लेट के बाहर उसको लगाया था। तो यहाँ पर दोस्तों पहला बदलाव तो ये है। इसके बाद दूसरा जो बदलाव है, यहाँ पर आप देख सकते हैं जो इसका ये वन वे है इसको यहाँ से बड़ा किया गया है। पहले यहाँ पर जो था ये छोटा मैग्नेट था और उसके हिसाब से यहाँ पर ये छोटा वन वे था, लेकिन यहाँ पर जो है अब जितना बड़ा तकरीबन सुपर स्प्लेंडर का ये आप मैग्नेट देखते हैं उतना ही बड़ा दोस्तों इसको किया गया है। हालांकि यहाँ पर दोस्तों जो इसकी प्लेट है वो अलग है, जो इसमें ये फुल वन वे है, इसमें कुछ बदलाव है ना दोस्तों। ये सुपर स्प्लेंडर का है और ना ही दोस्तों ये स्प्लेंडर प्लस का है। तो दोस्तों इसको थोड़ा बड़ा किया गया है और इसमें थोड़ा कुछ बदलाव भी किया गया है, आप इसको नोट करें। इसके बाद दोस्तों आप लोग देख सकते हैं जो इसका ये अल्टरनेटर है इसको भी अब बड़ा किया गया है। इसमें जो है 125 वाट का ये अल्टरनेटर अब आता है। क्योंकि यहाँ पर दोस्तों जो इसके अंदर ये बैटरी है इसको भी थोड़ा बड़ा किया गया है। तो ऐसे में दोस्तों ये बैटरी को जल्दी चार्जिंग कर पाएगा। और अगर बैटरी मान लो डेड हो जाती है, डाउन हो जाती है, तो ऐसे में दोस्तों आपको पता है कि ये फ्यूल इंजेक्शन वाली बाइक है, तो ऐसे में ये जो है इसको बिना बैटरी के आसानी से स्टार्ट कर सके। इसलिए दोस्तों इसमें बड़े अल्टरनेटर का अब इस्तेमाल होने लगा है। अब चलिए पहले मैं इसके वन वे को बाहर निकाल लेता हूं, उसके बाद आपको यहाँ पर क्या क्या बदलाव देखने को मिलेंगे तो इनको दोस्तों आप नोट कर लें। तो पहले यहाँ पर एक प्लेट भी थी और उसके अंदर एक सील भी थी, तो इन सबको दोस्तों अब रिमूव कर दिया गया है। और यहाँ पर ये जितने भी पार्ट हैं अब ये दोस्तों इंजन ऑयल के साथ ही चलते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों देखिए यहाँ पर जो अगला बदलाव है वो है इसके सबसे पहले रोलर को लेकर। तो यहाँ पर जो इसका ये छोटा रोलर है ना, तो यहाँ पर रोलर तो दोस्तों वही है, लेकिन यहाँ पर जो पत्ती थी, यहाँ पर जो टेंसर पत्ती थी, इसमें भी कुछ बदलाव किया गया है। हालांकि पत्ती तो वही है, लेकिन यहाँ पर जो इसका ये छोटा रोलर है ना, इसको यहाँ से एक रिवेट के द्वारा दोस्तों डांस किया गया है, ताकि यहाँ पर जो ये रोलर है ना इसको हम चेंज ना कर सके। हालांकि वैसे जो इसका ये छोटा रोलर होता है ये इतनी जल्दी कटता भी नहीं है। और मान लो अगर इन फ्यूचर ये जो इसका रोलर है ये कट भी जाता है तो इसका क्या सॉल्यूशन है, अभी मैं आपको आगे बताता हूँ। तो यहाँ पर आपने सबसे पहले करना क्या है, यहाँ पर देखिए जो नीचे आप ये इसके रोलर देख सकते हैं, यहाँ पर भी कुछ बदलाव है। तो पहले मैं क्या करता हूँ, आपने जो है 17 mm की रोड गोटी लेनी है और ये जो इसकी टेंशनर पत्ती है इसको यहाँ से आपने खोल देना है। अब वो किस लिए मैं आपको इसमें आगे दिखाता हूँ। तो अब हमने इसको जो है यहाँ से ओपन कर लिया है, मैं इसको बाहर निकाल लेता हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं पत्ती दोस्तों वही है, इसमें यहाँ पर कुछ बदलाव नहीं है। हालांकि यहाँ पर जो है जो इसका ये छोटा रोलर है ना, इसको यहाँ पर फिक्स किया गया है ताकि इसको हम चेंज ना कर सके। तो यहाँ पर दोस्तों ये जो है एक कस्टमर की जेब पर अब भारी पड़ने वाली बात है, क्योंकि यहाँ पर हम इस सिर्फ पहले जो थे इस रोलर को चेंज करते थे और इस पत्ती को तभी चेंज करते थे जब मान लो ये खराब हो जाती थी, यहाँ से घिस जाती थी। इसके बाद अब यहाँ पर इसका इलाज क्या है, तो यहाँ पर देखिए मैं आपको दिखाता हूँ। सबसे पहले तो जो दोस्तों ये इसका छोटा रोलर है ये तो यही का यही चलेगा, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। और ये मान लो अगर हम इसको ऐसे भी यहाँ पर लगा देते हैं ना, जैसे कि मैं आपको दिखा रहा हूँ, तो यहाँ पर ये रोलर ऐसे चलता है तो दोस्तों ये ऐसे बाहर नहीं आएगा जैसे कि पहले था। तो यहाँ पर अब मैं आपको दिखाता हूँ इसका सॉल्यूशन क्या है।
तो यहाँ पर देखिए दोस्तों, जो इसकी ये टेंसनर पत्ती है, तो यहाँ पर पत्ती वही है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ पर अब जो ये पत्ती है ना, इसको मैं बाहर निकाल के दिखाता हूँ आपको। ये तो आपको वही आपकी मार्केट में 40 से 45 रुपए की मिल जाएगी आपको ये हीरो जेन 1। तो इसको मैं बाहर निकाल लेता हूँ। तो यहाँ पर देखिए, जब मैंने इसको बाहर निकाला तो यहाँ पर इसमें कोई फ़र्क नहीं है। तो यहाँ पर ये जो पत्ती सेम है, इसमें कोई भी दोस्तों आपको फ़र्क देखने को नहीं मिलेगा। तो यहाँ पर सिर्फ इसको जो है एक रिवेट के द्वारा फिक्स किया गया है, जो इसमें ये रोलर लगा है। अब आपने करना क्या है, यहाँ पर मान लो अगर ये रोलर आपका कट गया तो यहाँ पर आप उसको छोड़ दो। आपने यहाँ पर करना क्या है, एक पत्ती लेनी है नई और ये इसमें नया रोलर लगा देना है। और यहाँ पर आपने जो है, जो इसके अंदर ये 17 mm का बोल्ट लगा है, इसको वैसे ही आपने लगाकर इसको टाइट कर देना है। ठीक है, जैसे मैं आपको दिखा रहा हूँ। तो जैसे ही आप इसको टाइट करेंगे ना, तो ये दोस्तों अपना प्रॉपर वैसे ही काम करता रहेगा जैसे दोस्तों ये पहले करता था, आज से पहले भी पहली वाली बाइक में। और अब मान लो ये BS6 बाइक आ गई है और इसमें ये मान लो फिक्स किया गया है, ये तब भी काम कर रहा है, पहले भी काम करता था और अब भी दोस्तों जब हम इसको चेंज करेंगे तब भी दोस्तों ये आगे ही काम करता रहेगा। अगर आपको ये लगता है कि इस पत्ती को हमने नहीं चेंज करना है, हमने यहाँ पर फिक्स ही डाल देना है, भाई अगर जब मार्केट में ये पत्ती फिक्स आने लगेगी, सामान जब इसका आ जाएगा, तो दोस्तों आप इसको फिक्स भी डाल सकते हैं। इसमें मैं आपको ये ज़बरदस्ती नहीं कहूँगा कि आप इसके अंदर ऐसे ही ये पत्ती डाल दो। तो आप दोस्तों इसको फिक्स वाली के साथ भी डाल सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ पर देखिए, जब मैंने इसको डाल दिया तो ये रोलर दोस्तों वैसे ही यहाँ पर काम कर रहा है। हालांकि यहाँ पर कोई दिक्कत नहीं आएगी। तो दोस्तों सबकी अपनी अपनी सोच होती है, कोई किसी तरीके से काम करता है, कोई किसी तरीके से काम करता है। तो यहाँ पर अब दोस्तों मैंने जो आपको इसमें चेंज करके दिखा दिया, तो ये इसमें एक बदलाव था, ये भी दोस्तों आप इसको नोट कर लेना। तो यहाँ पर ये इसका रोलर आप ऐसे ही चेंज कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर जो सबसे बड़ा बदलाव किया गया है वो है इसकी पंप गरारी को लेकर। यहाँ पर आप पहले देखते थे जो पुरानी बाइक्स हैं तो उनमें यहाँ पर पंप गरारी थी और ये जो है पंप गरारी टाइमिंग चेन के बेस पर घूमती थी और उधर जो क्लच साइड में पंप लगा था वो उसको घुमाती थी और पंप जब काम करता था तो वो जो है इंजन ऑयल को आगे निकाल देती थी। तो ऐसे में दोस्तों देखिए, यहाँ पर जो है इस पंप को इधर लगाया गया है जो मैं आपको दिखा रहा हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये जो पंप है दोस्तों एक कुछ इस टाइप का आपको इसमें देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर इस पंप को दोस्तों आप देखिए यहाँ पर लगाया गया है और यहाँ पर जो दोस्तों ये प्राइमरी ड्राइव होती है ना, प्राइमरी गियर होता है, ये इसके बेस पर ही दोस्तों यहाँ पर काम करेगी। जैसे कि आपने सुपर स्प्लेंडर वगैरह बाइक में देखी होगी या दोस्तों जो दूसरी बाइक होती है उनमें आपको ये देखने को मिलता है। तो यहाँ पर आप दोस्तों जो चलते हैं हम दूसरी साइड में, तो यहाँ पर देखिए दोस्तों जो इसका ये रोलर है ना बड़े वाला, इसमें एक 5 नंबर का एल की बोल्ट लगा है जिसको मैं यहाँ से चलिए पहले ओपन कर लेता हूँ और आपको बाहर निकाल के इसको दिखाता हूँ। तो देखिए आपने जो है इसको इस प्रकार से खोल लेना है और इस रोलर को बाहर निकाल लेना है। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों ये रोलर को आपको इस टाइप से देखने को नजर आएगा। तो अब यहाँ पर देखिए दोस्तों जो इसका ये दूसरा रोलर है ना, ये तो काफ़ी सख्त है यहाँ से। हालांकि रबड़ थोड़ी बहुत ही नरम है, हल्की फुल्की, लेकिन इसको सख्त इसलिए बनाया गया है ताकि ये लंबे समय तक ना कटे। और जो इसका ये दूसरा वाला रोलर होता है ना जो सभी बाइक में लगता है, तो इसको दोस्तों थोड़ा नरम किया जाता है क्योंकि यहाँ पर जो टाइमिंग चेन है वो चलती रहे, तो इसको सेंटर में चलना होता है। तो अब यहाँ पर देखिए जो इसके यहाँ पर एक पंप गरारी लगी होती है ना, उसको मैं आपको यहाँ पर डाल के दिखाता हूँ कि ये किस प्रकार से काम कर रही थी और पहले दोस्तों ये किस प्रकार से काम कर रही थी। तो यहाँ पर इसमें कुछ बदलाव तो नहीं किया गया है, सिर्फ यहाँ पर जो है इस रोलर का इस्तेमाल किया गया है और इस पंप गरारी को यहाँ से निकाल दिया गया है। तो यहाँ पर देखिए जब मैं इसको डाल के यहाँ पर आपको दिखाता हूँ ना, तो ये काम तो दोस्तों उसी तरह करेगी। लेकिन यहाँ पर जो है अब इसका काम खत्म कर दिया गया है क्योंकि पहले जो ये पंप गरारी थी ये इस टाइमिंग चेन के बेस पर घूमती थी और जो इसमें राड लगी थी वो उधर दोस्तों पंप को घुमाती थी और वो ऑयल को आगे पास करती थी। तो इस प्रकार दोस्तों यहाँ पर ये इसमें कुछ बदलाव किया गया है। अब मैं दोस्तों इस पंप गरारी को बाहर निकालता हूँ और बाहर निकालने के बाद आप यहाँ पर देखिए जो इसकी टाइमिंग चेन है ये अभी भी दोस्तों काफ़ी टाइट है। तो यहाँ पर दोस्तों जो इसके अंदर ये रोलर दिया गया है ना, तो ये इसको अब टाइट करके रखेगा। और दोस्तों यहाँ पर जो ये रोलर दिया गया है ना, तो यहाँ पर इसकी लाइफ भी अब ज़्यादा है। तो यहाँ पर देखिए जैसे ही मैंने इस पंप गरारी को बाहर निकाला ना, तो यहाँ पर सब थोड़ा ही बहुत ही फर्क पड़ा है। जो ये टाइमिंग चेन है ये उतनी ही टाइट है और यहाँ पर ये जो रोलर है ना ये इसके अंदर दिया गया है, तो यहाँ पर ये लग जाएगा और दोस्तों ये काम भी इसी तरह से करता रहेगा। ठीक है, तो यहाँ पर दोस्तों जो टाइमिंग चेन की लाइफ है वो ज़्यादा बनी रहेगी। वो इसलिए क्योंकि यहाँ पर जो पंप गरारी थी वो धीरे धीरे कट जाती थी और यहाँ से टाइमिंग चेन दोस्तों ये जो है कुछ लूज पड़ जाती थी और टाइमिंग चेन भी दोस्तों कम चलती थी। तो ऐसे में दोस्तों ये रोलर जो है यहाँ पर लगाया गया है और इससे टाइमिंग चेन की लाइफ भी और बढ़ गई है। तो चलिए दोस्तों मैं इसको यहाँ से फिट कर लेता हूँ, इसके बाद मैं आपको आगे का बदलाव इसमें दिखाता हूँ। तो मेरे प्यारे दोस्तों अगर कभी आपको इसमें टाइमिंग चेन डालनी पड़ जाए तो दोस्तों टाइमिंग चेन डालने का तरीका वही है, कुछ नया नहीं। तो सिर्फ इसमें दोस्तों ये जो बदलाव है ये मैंने आपको इसमें दिखाने थे कि इसमें एक बदलाव क्या है। अगर आपको ये लगता है कि आप कभी इसमें टाइमिंग चेन डाल के दिखाओ, भाई जब कभी मेरे पास ये बाइक कोई भी आएगी BS6 स्प्लेंडर,
तो उसमें अगर मुझे टाइमिंग चैन डालनी है तो उसका वीडियो मैं जरूर बनाऊंगा। हालांकि दोस्तों जो इससे पहले स्प्लेंडर बाइक है उसमें मैंने टाइमिंग चैन डालने का एक वीडियो बनाया है। आप दोस्तों ऊपर आई बटन में भी मैं इसका लिंक दे दूंगा और यहाँ पर आप साइड स्क्रीन में देख सकते हैं, ये दोस्तों उसका थंबनेल है और आपको इसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो दोस्तों आप उस वीडियो को देख सकते हैं। मैंने दोस्तों आपको जो है फुली डिटेल में उसमें जो है टाइमिंग चैन डालने का तरीका आपको बताया है, किस प्रकार से हम एक स्प्लेंडर बाइक में टाइमिंग चैन डालते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों जो इसका ये बड़ा रोलर है ना एलएल की बोल्ट वाला, इसको मैं यहाँ से लगा देता हूँ। जो इसकी ये ऊपर वाली पत्ती है इसको मैं यहाँ से निकाल देता हूँ और यहाँ पर उसी पत्ती को लगा देता हूँ। तो दोस्तों ये इसमें 2-3 बदलाव थे जो मैंने आपको बताए। तो इसके बाद हम बात करते हैं दोस्तों इसके मोस्ट इंपॉर्टेंट बदलाव की, जो दोस्तों मुझे बहुत ही अच्छा लगा और आई होप आपको भी दोस्तों ये जो बदलाव है ना 100 में से 100 अगर मैकेनिक देख रहे हैं ना तो दोस्तों ये आप सबको इसमें फीचर बहुत ही अच्छा लगेगा, क्योंकि जो इसमें ये कंपनी द्वारा बदलाव किया गया है। अब हुआ क्या है मैं आपको इसमें दिखाता हूं। तो इससे पहले दोस्तों मैं आपको आगे वीडियो में जानकारी दूं ना, तो अभी तक अगर आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो प्लीज अभी से इस वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना और चैनल पर पहली बार हो तो भाई चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर देना। हम इसी तरह से आपके लिए नोजफल और प्रैक्टिकल वीडियो लेकर आते रहते हैं और उनमें आपको जानकारी देते रहते हैं। दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले चलिए मैं जो हूँ थोड़ी इसकी फिटिंग कर लेता हूँ और इसके बाद दोस्तों आप लोगों को मैं बताता हूँ क्या इसमें ये बड़ा बदलाव है। देखिए आपने जो है करना क्या है, इतनी फिटिंग करने के बाद ना यहाँ पर इसके वन वे को ऐसे ही इसमें डाल देना है जैसे आप पहली बाइक में डालते थे। यहाँ पर इतना करने के बाद जो ऊपर दोस्तों ये इसका लॉक होता है ये आपने लगा देना है। ये लॉक लगाने के बाद ये जो पत्ती है इसके बाद आपने इस 8 mm के बोल्ट के द्वारा इस पत्ती को लगा देना है। इसके बाद जो यहाँ पर ये वन वे की जो चेन होती है ना, यहाँ पर जो इसमें ये पैड दिए गए हैं इनमें भी कुछ बदलाव है। यहाँ पर जो छोटे वाली है ये तो वही है, लेकिन जो बड़े वाले है इसको यहाँ पर थोड़ा बदलाव किया गया है। आप देख सकते हैं इसमें ये कुछ बदलाव है। अब बात करते हैं दोस्तों अपने मोस्ट इंपॉर्टेंट अपडेट की, जो कंपनी द्वारा इसमें ये बदलाव किया गया है। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों जो इसके अंदर ये बदलाव है ये तो आपने देख ही लिया है इसके मैग्नेट को लेकर। यहाँ पर इतने सारे ट्रिगर दिए गए हैं, इनका क्या मतलब है दोस्तों, इनके ऊपर हम बाद में बहुत ही डिटेल में वीडियो बनाएंगे कि क्या इनका मतलब है। और यहाँ पर दोस्तों अगर कंपनी चाहती तो यहाँ पर एक ही ट्रिगर का इस्तेमाल कर सकती थी, लेकिन दोस्तों यहाँ पर इतने सारे ट्रिगर दिए गए हैं, इनका भी दोस्तों एक स्पेशल मकसद है। तो इसके ऊपर दोस्तों हम बाद में वीडियो बनाएंगे। अब बात करते हैं अपने मेन पॉइंट की। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों जो इसके अंदर बदलाव है वो है इसके क्रैंक शाफ्ट को लेकर। आप यहाँ पर पहले देखते थे जो हमारी ये 100 सीसी वाली बाइक है तो उनके अंदर आपको यहाँ पर 14 नंबर की ये जो नट लगी होती है वो देखने को मिलती थी और इसकी जो चूड़ी थी वो भी यहाँ से पतली थी। तो यहाँ पर अब दोस्तों इसकी चूड़ी को ना मोटा किया गया है। मैं आपको दिखा दूँ, देखिए यहाँ पर जो है ये इसके शाफ्ट को दोस्तों जैसे कि हमारी सुपर स्प्लेंडर बाइक होती है ना या होंडा की बाइक होती है उनके अंदर दोस्तों इतनी मोटी शाफ्ट होती है और उसकी चूड़ी भी मोटी होती है। तो यहाँ पर जो है ये 17 नंबर का नट अब लगेगा। तो ये बदलाव दोस्तों मुझे इसमें बहुत ही अच्छा लगा। तो हुआ क्या दोस्तों, कई बार देखिए कई मैकेनिक भाई के साथ कुछ हादसा भी हुआ है। देखिए जब ये इसके 14 mm के नट को टाइट करते हैं तो हुआ क्या, कई बार दोस्तों ये जो यहाँ से क्रैंक की चूड़ी होती है ना ये यहाँ से फ्री भी हो जाती है और कुछ भाइयों के पास यहाँ से ये टूट भी चुकी है। तो यहाँ पर ये इसके अंदर काफ़ी हल्की दी गई है। तो यहाँ पर दोस्तों कुछ घटनाएं भी घटी हैं। और दूसरा जैसे कि दोस्तों कई बार ये मैग्नेट काफ़ी जाम होता है ना, और जब हम यहाँ पर पुलर लगाते हैं और ये जो मैग्नेट होता है इतना जाम होता है, जब हम दोस्तों पुलर के ऊपर हिट करते हैं तो यहाँ पर से इसकी चूड़ी भी ये फूल जाती है। तभी दोस्तों यहाँ पर जो है हमें इस चूड़ी की ये थोड़ी कटिंग करनी पड़ती है और उसके बाद ये नट को लगाना पड़ता है। तो दोस्तों ये इसके अंदर एक समस्या थी जो मैंने आपको बताई। तो दोस्तों ये इसके अंदर जो कुछ अपडेट थे ना, बदलाव थे, ये आपको कैसे लगे मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। अगर दोस्तों इस वीडियो में दी गई जानकारी आपको थोड़ी सी भी अच्छी लगती है ना तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और चैनल पर पहली बार हो तो भी चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लेना। अब दोस्तों थोड़ी जानकारी मैं आपको इसमें टाइमिंग चैन की भी दे दूं। देखिए ये जो मेरे पास है ना एक हीरो की टाइमिंग चैन है जिसकी लिस्ट आप देख सकते हैं। ये आप जो है इसकी लिस्ट देख सकते हैं 130 रुपये। तो यहाँ पर ये इसके अंदर हीरो की टाइमिंग चैन डलेगी। और यहाँ पर मैं आपको एक बात और बता दूं, बहुत सारे मैकेनिक भाइयों को ये नहीं पता है कि इसके अंदर ये कितने लिंक की टाइमिंग चैन होती है। तो यहाँ पर दोस्तों ये होती है इसके अंदर 84 लिंक की, यानी कि 84 लिंक की। तो इनके अंदर दोस्तों ये 84 लिंक की जो है टाइमिंग चेन आती है जितनी भी ये हीरो की 100 सीसी वाली बाइक होती है, ठीक है। और जो बजाज की होती है उनके अंदर 88 लिंक की होती है। तो सबके अंदर दोस्तों अलग अलग ये लिंक की ही टाइमिंग चेन होती है। अब इसके बाद ये तो हो गई हीरो की। इसके बाद जो दोस्तों मैं ज़्यादातर टाइमिंग चेन का इस्तेमाल करता हूँ वो है रोलन और डायमंड की। अब इनको मैं क्यों डालता हूँ, तो यहाँ पर दोस्तों ये जो है 84 लिंक की है और जो इसके बाद ये मेरे पास डायमंड की है ये भी 84 लिंक की है। अब इनके अंदर फ़र्क क्या है,
तो यहाँ पर मैं आपको दिखा दूँ, देखिए इन दोनों के ऊपर यहाँ पर 84 लिंक लिखा हुआ है। 84 लिंक का मतलब है भाई ये जो है ना हीरो की कोई भी 100 सीसी वाली बाइक होती है ना, उनके अंदर लग जाती है। तो यहाँ पर दोस्तों इनके अंदर अब फर्क क्या है, और मैं ज़्यादातर दोस्तों इन्हीं टाइमिंग चैन का ही इस्तेमाल करता हूँ। वो क्यों करता हूँ उनकी जानकारी भी मैं अब आपको इसमें देता हूँ। देखिए यहाँ पर ये जो दोनों टाइमिंग चैन है ना, ये जो मेरे पास दोस्तों जोन सी है, ये है रोलन की और ये है डायमंड की। तो दोनों को मैं पहले ओपन कर लेता हूँ। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों जो ये इसके अंदर से टाइमिंग चैन निकलती है ना, ये होती है भाई मोटे लिंक की। जैसे कि आपने देखा होगा जो हमारी बजाज की बाइक्स होती है ना, बॉक्सर, कैलिबर, सिटी सो, प्लेटिना वगैरह, उनके अंदर आप ये टाइमिंग चैन देखते हैं मोटे लिंक की। तो भाई इनके अंदर भी दोस्तों ये मोटे लिंक वाली टाइमिंग चैन होती हैं और ये काफ़ी हैवी होती है। जैसे हमारी हीरो की अब बाइक आती है ना, उनके अंदर ये पहले हल्का चैन सेट आता है पतली चैन वाला, और बाद में हम दोस्तों मोटे वाला डालते हैं। तो वैसे ही दोस्तों मैं जो हूँ इसके अंदर ये पतले वाली टाइमिंग चैन का इस्तेमाल कम करता हूँ और ये मोटे वाली चैन का इस्तेमाल ज़्यादा करता हूँ। भाई इसके ऊपर भी मैंने पहले एक वीडियो बनाया है, तो वो आप देख लेना, उसका लिंक भी मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो दोस्तों आप उस वीडियो को देख लेना, उसमें आपको इस टाइमिंग चैन के बारे में जानकारी मिल जाएगी, क्यों मैं दोस्तों इस टाइमिंग चैन का इस्तेमाल ज़्यादातर करता हूँ। तो यहाँ पर दोस्तों ये इसके अंदर जो बदलाव थे आज मैंने आपको इसमें जानकारी दी। तो दोस्तों ऐसी जानकारी आपको कोई नहीं देगा, जो दोस्तों ये ऐसे अपडेट आते रहते हैं। इसके बाद दोस्तों जो हमारा क्लच होता है ना इस स्प्लेंडर बाइक का, उसमें क्या क्या कुछ नए बदलाव है उसके बारे में भी दोस्तों मैं आपको बहुत वीडियो के माध्यम से जरूर बताऊंगा। तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। अगर ये वीडियो में दी गई जानकारी आपको अच्छी लगती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, और चैनल पर पहली बार हो तो भी चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लेना। तो दोस्तों मिलते हैं किसी न्यू इंटरेस्टिंग वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए आज्ञा दीजिए। आप सबका दिन शुभ रहे। जय हिंद, वंदे मातरम।